हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। वेलकम टू एस टेक्निकल चैनल। आज मैं डिटेल कंपैरिजन साउंड टेस्ट करने वाला हूँ मीवी का प्ले और मीवी रोम 2 के साथ। तो मीवी प्ले जो मैं लगभग 1 महीने से यूज़ कर रहा हूँ और मीवी रोम 2 मैं लगभग 2 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। तो मीवी प्ले में जो 1000 mAh का बैटरी है, तो इसमें कंपनी तो क्लेम कर रहा है कि 12 घंटे का, लेकिन आपको 6 आवर के आसपास इसका बैटरी बैकअप मिलेगा अगर फुल वॉल्यूम में आप सुनते हैं। और मीवी रोम 2 में जो 2000 mAh का बैटरी मिलता है, तो कंपनी का वही क्लेम है 24 आवर 24 आवर्स, लेकिन आपको 12 घंटे प्लस इसका बैटरी बैकअप मिलेगा। तो बिल्ड क्वालिटी तो मुझे मीवी रोम 2 का ज़्यादा अच्छा लगा, लेकिन अगर आप इसे मतलब ऐसे यूज़ करते हैं, मतलब ऐसे इस सरफेस में रखते मैं थोड़ा मतलब केयरिंग से यूज़ किया तो अभी तो सही है, लेकिन अगर रफ़ यूज़ करते हैं इधर स्क्रैच आ सकता है। और ये जो रबर पैड है ये मतलब अगर ज़्यादा यूज़ मतलब रफ़ सरफेस पे ऐसे रब होगा तो ये उठ के आ सकता है, तो इस बात का थोड़ा ख्याल रखिए। तो बिल्ड क्वालिटी में मुझे मीवी रोम 2 ही ज़्यादा अच्छा लगा। सामने इसका जो मेटेलिक ग्रिल दिया गया है, और मीवी प्ले में तो फुल प्लास्टिक बॉडी है। हाँ, इधर बहुत सारे लोगों ने कहा कि इधर पैसिव रेडिएटर नहीं है, लेकिन पैसिव रेडिएटर है, वो डाउन फायरिंग है, ठीक है। और मीवी रोम 2 के सामने ही स्पीकर है। और बटन में बहुत सारे लोगों ने कॉम्प्लेन किया है कि मीवी रोम 2 का ज़्यादा हार्ड है, किसी ने कहा है कि मीवी प्ले का ज़्यादा हार्ड है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। मुझे जो यूनिट मिला है तो उसमें मुझे मीवी रोम 2 का ज़रा सॉफ्ट लगा, मीवी प्ले का थोड़ा हार्ड लगा। लेकिन मेरे पास और एक यूनिट था, तो उसमें मीवी प्ले का जो बटन है थोड़ा इससे भी थोड़ा ज़्यादा हार्ड था। तो मेरे ख्याल से थोड़ा यूनिट में थोड़ा ऐसा होता है कि इसमें थोड़ा ज़्यादा, कुछ में ऐसा कुछ कम, लेकिन दोनों बराबर एक ही टाइप का हार्ड ही है, लेकिन मीवी रोम का थोड़ा कम हार्ड है। तो अभी इन दोनों का साउंड टेस्ट करते हैं, उसके बाद मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा आपसे। तो दोस्तों म्यूज़िक प्ले करते हैं, पहले मीवी प्ले से प्ले करते हैं। दोस्तों आप लोग, बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि कोई ढंग का म्यूज़िक प्ले कीजिए। तो दोस्तों अगर मैं कोई हिंदी गाना और कोई नॉर्मल सॉन्ग प्ले करता हूँ तो उसमें कॉपीराइट इशू आ जाता है, इसलिए मुझे इंसेस का ही म्यूज़िक प्ले करना पड़ता है। तो अभी प्ले करते हैं मीवी प्ले में। इसमें मैक्स है। माइक स्पीकर से लगभग 2 फीट की दूरी पे है, क्योंकि अगर मैं माइक स्पीकर के ऊपर रख देता हूँ तो आपको साउंड का कुछ पता नहीं चलेगा। और मेरी रिक्वेस्ट है कि आप हेडफोन का यूज़ कीजिए, लेकिन इससे आपको कुछ साउंड का पता चल पाएगा, लेकिन अगर डायरेक्ट आप मोबाइल के स्पीकर से सुनेंगे आपको कुछ नहीं पता चलेगा। तो प्ले करते हैं मीवी प्ले में। to hear and don't show anything.
town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are. तो दोस्तों आपने दोनों स्पीकर का साउंड सुना, तो आपको साउंड कैसा लगा आप कमेंट में आके बोल सकते हैं। तो मेरा जो अभी तक का एक्सपीरियंस रहा, तो दोस्तों मीवी जो रोम 2 है इसका लाउडनेस मुझे ज़्यादा लगा मीवी प्ले से। पर अगर आप बेस देखते हैं, बेस, तो बेस मुझे मीवी प्ले का ज़्यादा अच्छा लगा। मीवी रोम 2 को ऐसा लगता है कि मीवी रोम 2 को थोड़ा लाउडनेस थोड़ा मतलब डाउन करके और इसमें थोड़ा बेस का जो मात्रा है थोड़ा ज़्यादा बढ़ाया गया है। तो अगर आप ऑडियो फाइल लवर है, मतलब अगर आप कोई वीडियो लेक्चर सुनते हैं या मूवी देखते हैं, तो आपको मीवी रोम 2 में साउंड ज़्यादा क्लियर सुनाई देगा। अगर आप ज़्यादा म्यूज़िक सुनते हैं तो म्यूज़िक में जो ऑडियो जो फीलिंग है वो आपको मीवी प्ले में ज़्यादा अच्छा लगेगा।
दोनों का प्राइस तो अभी मीवी रोम 2 800 मतलब 1100 रुपये चल रहा है, लेकिन ऑफ़र में आपको 900 में रुपये में मिल जाएगा। और मीवी प्ले अभी तो 800 रुपये है, तो ऑफ़र में अभी तो इससे कम हो सकता है। मुझे लॉन्च ऑफ़र में मीवी के वेबसाइट में जो 600 रुपये में मिला था। तो दोस्तों, अगर आप ऑडियो मतलब अब ज़रा लेक्चर सुनते हैं और आपको ज़्यादा बैटरी लाइफ ज़्यादा चाहिए और आपको बिल्ड क्वालिटी भी अच्छा चाहिए, तो आप मीवी रोम 2 के साथ जाइए। अगर आपको इतना खर्च नहीं करते हैं और अगर आप ज़रा म्यूज़िक ज़्यादा सुनते हैं तो थोड़ा कम बैटरी से आपको चल जाएगा, तो आप म्यूज़िक के अगर लवर है तो आप मीवी प्ले के साथ जाइए। तो फिलहाल के इतने दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।